आज मैं तुम्हें एक बहुत इंटरेस्टिंग सा तरीका बताता हूँ हार्ट मर्मर्स याद करने का। अपना स्टेथ लेना है ना, पाम पे ऐसे रखना, इसको क्लोज कर लेना। अब तुम लाइन ड्रॉ करना ऐसे, जो तुम्हें सुनाई देगा वो होगा पैनसिस्टोलिक मर्मर, जो कि होता है ट्राइकस्पिड रिगर्जिटेशन, माइट्रल रिगर्जिटेशन का एंड वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट। अब तुम ऐसे वी ड्रॉ करना। दिस इज नोन एज इजेक्शन सिस्टोलिक मर्मर। ये किस में होता है? आउटिक स्टेनोसिस एंड पल्मोनरी स्टेनोसिस। अब ऐसे सर्कुलर मोशन में, दिस इज नोन एज मशीनरी मर्मर। ये होता है पेटेंट डक्टस आर्टीरियोसिस में। ठीक है, एंड आई होप दिस इज हेल्पफुल।